तो ये मेरे पास मकीटा कंपनी की जो है छोटी मिनी ड्रिल आई हुई है। ये सिर्फ और सिर्फ आपको 2500 रुपए की पड़ेगी। मैं मेड इन जापान आपको स्लिप पे लिख के दूंगा, ओरिजिनल मकीटा की। इसी के अंदर नेक्स्ट ये मेरे पास लगा हुआ है मकीटा कंपनी का जापानी ग्राइंडर। सब जापानी चीजें दिखाऊंगा। ये जापान ओरिजिनल लिखा हुआ है। मकीटा का ग्राइंडर 5 इंची 4500 रुपए का आपको देंगे। नेक्स्ट ये बॉश कंपनी का जर्मनी का चेनसॉ है, ओरिजिनल बॉश कंपनी का चेनसॉ है, डबल लॉक सिस्टम वाला है। ये कोई लेगा ये आपको पड़ जाएगा सिर्फ और सिर्फ 12,000 रुपए का, ओरिजिनल बॉश का। इसी के अंदर ये मेरे पास डेवॉल्ट कंपनी का 9 इंची का बड़ा ग्राइंडर लगा हुआ है, ओरिजिनल इनबोर्ड डेवॉल्ट। ये लेंगे तो सिर्फ और सिर्फ 15,000 रुपए का आपको पड़ेगा, 9 इंची का डेवॉल्ट का। इसी तरह बेशुमार वैरायटी इंशाल्लाह ताला लगी हुई है, ये चेक कर सकते हैं। शॉप का एड्रेस? अच्छा, शॉप का एड्रेस मैं बताता चलूं। मेरी जो शॉप है ये कराची के अंदर है, शेरशाह क्वालिटी गोदाम, शॉप नंबर C5। अब्दुल रज़ाक मेरा नाम है। ऑल ओवर पाकिस्तान डिलीवरी है। जो लोग कराची के शॉप पर हैं, जो नहीं आ सकते, पूरे पाकिस्तान में मशीनें भिजवा दें। मेरा व्हाट्सएप नंबर है 033521060602। ऑल ओवर पाकिस्तान डिलीवरी है।